अरे लकड़ी वाले भैया घर पर हो क्या? जरा आप इस लकड़ी पर मेरी मम्मी का नाम लिख दीजिए। मुझे अपनी मम्मी को सरप्राइज देना है। अच्छा, मैं नाम तो लिख दूंगा, लेकिन बेटी, मुझे तो ऐसा लगता है कि ये लकड़ी अंदर से खराब है। तुम थोड़ी देर रुको, मैं इसको देखता हूं। देखो, मैंने सही कहा था। ये तो पूरी खराब है। अरे, इसको तो मैं अभी $100 की लाई हूँ। अब मैं अपनी मम्मी को सरप्राइज कैसे दूं? अच्छा बेटा, तो ये बात है। तो तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए नई लकड़ी बना दूंगा। अरे भाई, तू उस लड़की के लिए क्यों लकड़ी बना रहा है? अरे भाई, ऐसी बात नहीं है। तूने देखा ने वो लड़की कितनी खुश थी। और तू तो जानता है कि ये खुशी हर किसी को नसीब नहीं होती, क्योंकि बहुत बच्चों को तो अपनी माँ का प्यार ही नसीब नहीं होता। तो अगर भगवान ने ये खुशी दी है, तो अब हम उसे कैसे दुखी कर सकते हैं? वो सब तो ठीक है, लेकिन ये तुझे लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे। अरे नहीं भाई, ये बच्चे बहुत अच्छे हैं। अगर इनको मेरी वीडियो पसंद आएगी, तो ये बच्चे अपने आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे।